फॉर्च्यूनर चाहिए, दहेज में बाबू को फॉर्च्यूनर चाहिए। सुना कहलू अंगूठा छाप हबे 60 बीघा गवार न कहा, खाली देखे में सीधा तू घरवे में खा लो प्याज संगे रोटी, बाकी हमारा के कहलू की खानी बर्गर पिज्जा। देखा आपने लापरवाही का नतीजा है। तोहर नाक चपतल ही पिझारा तारू, बुरा केस काला करे के सवारा तारू, तू बारू बुझल दिया वो है लोचन दिया। सच कही तोहरा से सुनर तोहर छोटो की बहिन बिया। तेरी बियाह करबा का?